अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। मैं हूं आशिम, आप देख रहे हैं गेमिंग सॉल्यूशंस। इस चैनल पर बात की जाती है पीसी बिल्डिंग्स और पीसी बिल्डिंग से रिलेटेड कंटेंट के बारे में। 400 का ये फुल सेटअप बिल्ड है जिसके अंदर एक मॉनिटर भी इंक्लूड है 2K। ये मॉनिटर के बगैर मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, मॉनिटर की कॉस्ट वगैरह भी बताऊंगा, मॉनिटर का मॉडल भी बताऊंगा। टोटल सेटअप की कॉस्ट 4,25,20 कुछ थाउजेंड है, और लेकिन ये ओनली पीसी जो है 3,50,000 के अराउंड का ये ओनली पीसी बिल्ड है। इस बिल्ड का जो पर्पस है, यूजेज है प्योर 2K लेवल के ऊपर 100+ FPS अचीव करना। हर AAA टाइटल के अंदर लेटेस्ट गेम के अंदर 2K के ऊपर अल्ट्रा हाई ग्राफिक्स के ऊपर हर गेम इजीली 100+ FPS दे दे। ये उस पर्पस के लिए पीसी बिल्ड किया गया। हमाद भाई ने हमसे ये पीसी बिल्ड करवाया जेलम वाली साइड से, और हमाद भाई ने 2-3 सेलर से कोटेशन ली थी, और भाई ने हमसे वो कोटेशन विद प्रूफ शेयर की कि मुझे इस सेलर ने ये कोटेशन प्रोवाइड किया और इस सेलर ने ये कोटेशन प्रोवाइड किया। हमने भाई को मार्केट से बहुत अच्छी प्राइजेस भी प्रोवाइड की, अच्छा वारंटी टाइम भी प्रोवाइड किया, और भाई फुल सेटिस्फाइड थे। और भाई कहते थे हाशिम भाई मुझे आप पे ट्रस्ट है और आपको मैं 2 लाख रुपए एडवांस, भाई ने हमें 2 लाख रुपए एडवांस भी प्रोवाइड किया, जिसके बाद अब भाई के हम ये बिल्ड रेडी करने लगे हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को इस बिल्ड की पूरी स्पेसिफिकेशन बताऊंगा, इसके बेंचमार्क्स वगैरह चेक कराऊंगा कि अगर आप लोग 350 के इन्वेस्ट करते हो तो आपको किस टाइप की गेमिंग परफॉर्मेंस मिल सकती है। और अगर आप लोगों ने गेमिंग प्लस एडिटिंग करनी है या वर्किंग करनी है, एआई का काम करना है, एनिमेशन करनी है, तो आपको इस बिल्ड के अंदर और क्या चेंजिंग्स वगैरह करनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल इस बिल्ड के अंदर जो हमने प्रोसेसर यूज किया है वो आता है Ryzen 5 9600 9th जनरेशन का प्रोसेसर है, Ryzen की लेटेस्ट जनरेशन का प्रोसेसर है Ryzen 5 9600X, ठीक है। 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है, इजीली आपको मल्टीटास्किंग और आपकी जो 4K 2K लेवल की गेमिंग है उसको इजीली हैंडल कर लेगा। आपके एआई लोड के लिए, आपके एआई के वर्किंग के लिए, या अगर आप लोगों ने गेमिंग भी करनी है या आप लोगों ने वर्किंग वगैरह करनी है, उसके लिए बेस्ट प्रोसेसर है आज के टाइम के अंदर। और विद 10 मंथ वारंटी ब्रांड न्यू प्रोसेसर भाई को प्रोवाइड किया है 10 मंथ वारंटी के साथ। ये प्रोसेसर की कॉस्ट मार्केट के अंदर तकरीबन 58-59,000 चल रही है, लेकिन भाई को हमने ये ट्रे वाला प्रोसेसर प्रोवाइड किया सिर्फ और सिर्फ 55,000 का। इस बिल्ड के अंदर जो हम लोगों ने मदरबोर्ड यूज किया वो आता है B850M DS3H ICE 8+2+2 VRM डिजाइन के साथ ये मदरबोर्ड आता है, जो कि आपके Ryzen 7 Ryzen 9 जैसे प्रोसेसर्स को भी इजीली हैंडल कर सकता है। Ryzen 7 7800X 3D या 9800X 3D जैसा प्रोसेसर भी भाई इजीली इस मदरबोर्ड पे फ्यूचर में अपग्रेड कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको PCIe 5.0 भी मिलती है, Gen 5 की NVMe का सपोर्ट देखने को मिलता है। फिर टाइम हम Gen 3 लगाएंगे, लेकिन भाई इन फ्यूचर इसमें Gen 5 या Gen 4 भी अपग्रेड कर सकते हैं इजीली। इस मदरबोर्ड के अंदर आपको ऑफिशियल 10 मंथ की वारंटी देखने को मिलती है। पाकिस्तान के अंदर गीगाबाइट 10 मंथ या 1 ईयर वारंटी प्रोवाइड करता है। इस मदरबोर्ड के ऊपर हमने भाई को 1 ईयर की वारंटी प्रोवाइड की है, और ये ऑफिशियल डिस्ट्रीब्यूटर वाला स्टॉक है। ये पाकिस्तान के अंदर ग्रे चैनल्स भी आते हैं जो आप लोगों को नहीं पता होगा, आम कस्टमर को नहीं पता लगता ग्रे चैनल के स्टॉक के अंदर और एक ऑफिशियल डिस्ट्रीब्यूटर के स्टॉक के अंदर क्या डिफरेंस है। और यहीं पे सेलर्स जो है कोटेशन के अंदर चेंजिंग कर देते हैं वही कार्ड। अक्सर कस्टमर आके मुझे कहता है कि यार ये चीज तो मुझे 420 की मिल रही है, तो वो चीज हमें बेशक वो 420 से भी ज्यादा की कॉस्टिंग आ रही हो, तो होता क्या है, तो ग्रे चैनल की होता है, उसके पीछे से बैकएंड से कोई वारंटी नहीं होती, सेलर आपको अपने पास से फेक वारंटी प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन हमारे पास है गेमिंग सॉल्यूशंस, आप लोग कोई भी चीज परचेज करेंगे आपको ऑफिशियल पाकिस्तान में लोकल वारंटी देखने को मिलेगी, ऑफिशियल डिस्ट्रीब्यूटर लोकल वारंटी देखने को मिलेगी। इन सब कंपोनेंट्स के ऊपर लोकल वारंटी बाइक को हमने प्रोवाइड की। मदरबोर्ड की जो कॉस्ट बाइक को पड़ी है वो है तकरीबन अराउंड 43,000, ठीक है, और मार्केट में 45-46 प्लस इसकी रिटेल चलती है। बाइक को हमने 43,000 में ये मदरबोर्ड प्रोवाइड किया, जो कि बहुत अच्छी प्राइस। उसके अलावा इसके अंदर हमें T-Force Delta RGB विदाउट बॉक्स रैम थी मेरे पास, ठीक है, न्यू है, बिल्कुल ब्रांड न्यू रैम है, लेकिन विदाउट बॉक्स थी। 16GB की स्टिक है DDR5 की, और 6000 मेगाहर्ट्ज CL38 लेटेंसी के साथ आती है। और ये रैम भाई को प्रोवाइड की है हमने 60,000 की विद 10 मंथ वारंटी, भाई को अच्छी वारंटी टाइम के साथ हमने ये रैम भाई को प्रोवाइड की है। उसके अलावा इसके अंदर जो स्टोरेज के लिए सेक्शन यूज किया, Hexme की तरफ से आने वाली Hexme की वेव 512GB की NVMe यूज किया है। फिल टाइम बजट थोड़ा था जिसकी वजह से 512GB NVMe यूज किया। भाई ज्यादा परफॉर्मेंस पे फोकस करना चाहते थे, ना कि स्टोरेज और NVMe वगैरह के ऊपर, इसलिए हमने इसके अंदर 512GB की NVMe यूज किया Gen 3 की, जिसकी कॉस्ट मार्केट में इस टाइम 22,500 है। तो ये ओपन बॉक्स मेरे पास पड़ी हुई थी, इसलिए बाइक को 18,000 रुपए की कॉस्टिंग है। 1TB की हार्ड ड्राइव यूज की है, जिसकी कॉस्टिंग मार्केट में 10K 11K चल रही है, लेकिन बाइक को सिर्फ और सिर्फ 8500 के हम लोगों ने प्रोवाइड किया। उसके अलावा इस बिल्ड को, इस प्रोसेसर को ठंडा करने के लिए, इस प्रोसेसर को ठंडक पहुंचाने के लिए जो हमने कूलर यूज किया, इस बिल्ड के अंदर आईडी कूलिंग की तरफ से आने वाला आईडी कूलिंग का FX240 इंफिनिटी व्हाइट कलर के अंदर हमने ये कूलर यूज किया। फुल बिल्ड जो है व्हाइट है, फुल बिल्ड की जो लुक है व्हाइट कलर की है, कार्ड भी ब्लैक प्लस सिल्वर लुक के अंदर है, इसलिए ज्यादा फील नहीं होता। नहीं तो भाई को हम ये कार्ड कस्टमाइज भी, मैंने कहा था भाई को कि आप ये कार्ड को कस्टमाइज करवा लें, लेकिन यह उससे वारंटी खत्म हो जाएगी, किसी किस्म की फिर वारंटी नहीं अप्लाई कर सकते भाई इस कार्ड। FX240 कूलर हमने इस बिल्ड के अंदर यूज किया है। 240
mm का लिक्विड कूलर है, 2 साल वारंटी के साथ आता है ऑफिशियल पाकिस्तान के अंदर। लोकल वारंटी आपको हम ही क्लेम करके देंगे, वारंटी किसी किस्म का इशू आता है। तो इस कूलर की कॉस्ट तकरीबन भाई को 18,500 रुपये या 18,000 रुपया पड़ी है। इस बिल्ड के अंदर जो पावर सप्लाई यूज किया है थर्माराइट की तरफ से आने वाली थर्माराइट की TRKG 750 वाट 80+ गोल्ड पावर सप्लाई यूज की हमने इस बिल्ड के अंदर, जो कि इस बिल्ड के लिए इनफ है, मोर एफिशिएंट पावर सप्लाई है और 1 साल वारंटी के साथ आती है पाकिस्तान के अंदर। थर्माराइट ब्रांड PCI 5.1 का सपोर्ट करती है, यानी कि अगर आप लोग 4000 सीरीज का कार्ड लगाते हैं तो उसके अंदर जो उन्होंने PCI का कनेक्टर दिया था वो इस पावर सप्लाई के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, सारे लेटेस्ट फीचर्स, लेटेस्ट कैपेसिटर्स के साथ आती है। और इसके अंदर जो हमने केसिंग यूज किया है थंडर की तरफ से आने वाली थंडर की नोवा केस है विद 4 ARGB इन्फिनिटी फैंस, काफी अच्छा केस है जिसकी कॉस्ट बाई को 12,500 रुपया पड़ी है। पावर सप्लाई की कॉस्ट तकरीबन 20,000 रुपया पड़ी है। उसके अलावा अपना मेन कंपोनेंट जिसने हमें गेमिंग करवानी है 2K लेवल के ऊपर प्योर परफॉर्मेंस देगी हमें, ये वाला ग्राफ कार्ड जो मेन कंपोनेंट है इस बिल्ड का, जो मेन ग्राफ कार्ड है वो हमने यूज किया सफायर नाइट्रो प्लस RX 6800 XT। ठीक है, 16GB VRAM के साथ आता है GDDR6 और ये बाइक को इनफ है फॉर 2K लेवल के ऊपर गेमिंग करने के लिए। 2K के ऊपर बाइक को हर गेम के अंदर इजीली 100+ FPS प्रोवाइड कर देगा। डिपेंड करता है कि आप कौन सा टाइटल प्ले कर रहे हो, कौन सी सेटिंग्स के ऊपर प्ले कर रहे हो, क्या रेजोल्यूशन है, क्या सेटिंग्स है, उस पर डिपेंड करता है। लेकिन ये 2K के बेस्ट कार्ड है अगर आप लोगों ने 2K के ऊपर गेमिंग करनी है। तो RX 6800 XT Sapphire Nitro Plus का प्रीमियम RGB बत्तियों वाला शशकों वाला कार्ड है। ये बाइक की डिमांड के ऊपर अरेंज किया। इस टाइम बहुत ज्यादा शॉर्ट थे पाकिस्तान के अंदर 6800 XT, जिस टाइम पे ये हम लोगों ने बाइक को कार्ड अरेंज करके दिया। इसके लिए भाई से हमने एक्स्ट्रा डेज भी लिया। अगर आप लोगों को भी कोई चीज ऑन डिमांड चाहिए हमारे पास अवेलेबल नहीं है, आपको मार्केट से अच्छी प्राइस पे हम आपको अरेंज करके देंगे। ये कार्ड भी बाइक को हमने अरेंज करके दिया। वैसे हमारे पास XFX वगैरह अवेलेबल थे, Sapphire Pulse अवेलेबल था, पावर कलर में अवेलेबल था, लेकिन बाइक की डिमांड थी मुझे Sapphire Nitro Plus ही चाहिए तो यही चाहिए, तो बाइक को ये अरेंज करके दिया हमने। और इसकी कॉस्ट बाइक को पड़ी है मार्केट्स में, इसकी कॉस्ट 130-135 चलती है, लेकिन बाइक को हमने ये वाला कार्ड प्रोवाइड किया सिर्फ और सिर्फ 1,13,000 या 1,12,000 इतने का बाइक को हमने ये कार्ड प्रोवाइड किया और बाइक स्पेशल डिमांड के ऊपर अरेंज करके दिया। अगर आप लोगों को भी कोई कंपोनेंट वगैरह चाहिए ऑन डिमांड तो हम लोग आपको अरेंज करके देंगे। तो ये बिल्ड की टोटल कॉस्ट, सारे कंपोनेंट्स वगैरह की टोटल कॉस्ट है ये तकरीबन 3,50,000। अब इसके अंदर भाई ने एक मॉनिटर भी परचेज किया, MSI की तरफ से आने वाला है, उनका लेटेस्ट मॉडल है MSI का मैक 275QF E20 आता था 200 हर्ट्ज वाला, E21 मॉडल भी आया 210 हर्ट्ज के साथ आता है। स्पोर्ट्स गेमर्स के लिए जिनको हाई रिफ्रेश रेट के ऊपर गेमिंग करनी होती है उनके लिए ये इनफ है। स्टोरी मोड गेम्स खेलने थे, स्पोर्ट्स गेमिंग तो भाई ने करनी नहीं थी, तो भाई के लिए अच्छा मॉनिटर था। 2K के ऊपर MSI मैक की तरफ से आने वाला, MSI सीरीज की तरफ से आने वाला MSI का मैक 275QF E20 0.1 ms रिस्पॉन्स टाइम के साथ आता है, 2 साल की इसकी भी वारंटी है। ठीक है, तो ये टोटल बिल्ड की कॉस्ट, टोटल सेटअप की कॉस्ट 4,25,000 है। भाई ने हमें एडवांस वगैरह दिया हुआ है। इस बिल्ड को असेंबल करते हैं, असेंबलिंग का कुछ प्रोसेस दिखा पाया, लाजमी दिखाऊंगा और इसके बाद इसके आपको बेंचमार्क्स वगैरह दिखाता हूँ। आया ये बिल्ड आपको 3-3.5 लाख रुपए लगा रहे हो बिल्ड के ऊपर, आपको कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। अगर आप लोगों ने AI का काम करना है या वर्किंग करनी है, या आप लोग के दिमाग के अंदर ये है कि यार हमें यूज कार्ड नहीं लेना, हमें न्यू कार्ड लेना है, बाय द वे कार्ड की 1 मंथ वारंटी है। इसके अंदर डिस्प्ले आउट, डेड वगैरह की वारंटी भी हमने बाइक को प्रोवाइड की है। डेड की वारंटी बेसिकली क्लेम नहीं होती, लेकिन डिस्प्ले आउट की वारंटी आया किस रीजन की वजह से डेड कार्ड, पहले हम उस चीज को चेक करते हैं और फिर उसकी वारंटी क्लेम भी प्रोवाइड करते हैं। मार्केट के अंदर 99% सेलर्स डिस्प्ले आउट और डेड की वारंटी तक क्लेम नहीं करते, तो उनसे पूछो भाई वारंटी है किस चीज की। बर्न की वारंटी नहीं क्लेम होती, कोई IC फट गया, कोई शॉर्ट सर्किटिंग हो गई पावर की वजह से, आपकी इलेक्ट्रिसिटी की वजह से, उसकी वजह से जो भी इशू आता है बर्न का, वो क्लेमेबल नहीं होता। बाकी हर तरह की वारंटी क्लेमेबल करते हैं हम लोग कार्ड के अंदर, डिपेंड करता है कार्ड टू कार्ड भी। तो ये पूरा सेटअप है, इसको असेंबल करते हैं, उसके बाद आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ और आप लोगों को इस बिल्ड के परफॉर्मेंस टेस्ट करवाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने इस PC के ऊपर रेड डेड रिडेम्पशन 2 चलाई है, 1080p रेजोल्यूशन है मेरे पास इस टाइम और V सिंक ऑफ कर दिया मैंने, फुल प्रीसेट कर दिया सिलेक्ट, अल्ट्रा हाई, सारी सेटिंग्स अल्ट्रा के ऊपर मैंने कर दी। Ryzen 5 9600X प्रोसेसर लगा हुआ है इस टाइम और RX 6800 XT Sapphire Nitro का फुल बत्तियों वाला शशकों वाला कार्ड है। लुक्स वगैरह आप लोगों को नजर आ रही होंगी। 105 FPS का एवरेज देखने को मिल रहा है, एवरेज 105, 108 का, 110 का एवरेज देखने को मिल रहा है। ठीक है, आप अगर इसी गेम को इसी PC के ऊपर 2K, क्योंकि ये 2K लेवल के लिए PC बिल्ड हुआ है, तो अगर आप यही PC को 2K परफॉर्मेंस पे लगाओ, 2K रेजोल्यूशन सेलेक्ट करो, तो यही PC आपको इजीली 80+ FPS दे रहा होगा 2K सेटिंग्स के ऊपर भी। ठीक है, और ये इस टाइम मैंने Cyberpunk 2077 प्ले की है। ठीक है, 1080p है और प्रीसेट मैंने फुल हाई के ऊपर रखा हुआ है, अल्ट्रा के ऊपर रखा हुआ है
100 FPS का एवरेज देखने को मिल रहा है साइबरपंक 2077 के अंदर भी, और काफ़ी ज़्यादा ग्राफिक्स डिमांडिंग गेम है ये भी। 80 78 79 78 79 GPU टेम्परेचर जा रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया इस टाइम ना फैन आ रहा है ना एसी जा रहा है, उस हिसाब से 16 GB का ग्राफ कार्ड है और यूज़ के अंदर बहुत अच्छे टैम्प्स हैं। और उसके अलावा 76 CPU टेम्परेचर जा रहा है, 75 76, वो भी इसी रीजन की वजह से क्योंकि इस टाइम कोई भी रूम के अंदर वेंटिलेशन सिस्टम नहीं है शॉप के अंदर, जिसकी वजह से टेम्परेचर ज़्यादा जा रहा है। तो फाइनल लुक मैंने आप लोगों को दिखा दिया पीसी की। काफ़ी माशाल्लाह खूबसूरत बिल्ड हुई है। हमाद भाई ने हमसे ये बिल्ड करवाई है जेहलम वाली साइड से। सफ़ायर नाइट्रो का फुल RGB बत्तियों वाला शिशकों वाला कार्ड है, ठीक है। सफ़ायर का लोगो में भी RGB है, नीचे फैंस के अंदर भी टोटल RGB है। नोवा का केस है, थर्माराइट की 750 वाट 80+ गोल्ड पावर डिस्प्ले है, 6800X 9600X B850 DS3H और 16 GB रैम के साथ टोटल बिल्ड कॉस्ट 350 के आई है। टेस्टिंग वगैरह भी मैंने आप लोगों को करवा दी है, इस बिल्ड की कॉस्ट भी मैंने आप लोगों को बता दी है। तो ये बिल्ड अब शिप करने लगे हैं, और बल्कि भाई खुद पिक करने आएंगे या शिप करेंगे वो भाई से हम पूछ लेंगे। और ये बिल्ड बिल्कुल रेडी है, टेस्टेड है। और अगर आप लोगों ने इस तरह का कोई भी गेमिंग पीसी बिल्ड करना है, आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो गेमिंग सोल्यूशन गेमिंग स्टोर के ऊपर। शॉप नंबर J18 जमील कंप्यूटर मार्केट मुनीर चौक गुजरांवाला के अंदर हमारा ऑफलाइन स्टोर है, आप शॉप पे भी विजिट कर सकते हो। और ऑनलाइन वगैरह भी ऑल ओवर पाकिस्तान हम लोग शिपिंग करते हैं, और शिपिंग के अंदर टोटल डैमेज की वारंटी भी प्रोवाइड करते हैं। और इस तरह प्रॉपर पीसी को टेस्ट करके, असेंबल करके, टेस्ट करके, हर चीज़ की आपको वीडियो सेंड करके फिर पीसी को शिप करते हैं। अगर आप लोगों ने भी पीसी बिल्ड करना है, आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।